अल्लाजल जला ने हर बंदे और बंदी में तरह तरह की मुख्तलिफ किस्म की हाजतें और ज़रूरतें रखी है खाने पीने पहनने उड़ने सोने जागने सर्दी गर्मी तंदरुस्ती बीमारी मुख्तलिफ किस्म के हाजतें हैं हर बंदे और बंदी में लेकिन सारी दुनिया के सारे इंसानों की तमाम मर्द तमाम औरतें तमाम मालदार तमाम गरीब तमाम जवान तमाम बूढ़े तमाम बच्चे मशरक़ वाले मगरब वाले जुनूब वाले शिमाल वाले ताजर पेशा हों या खेती करते हुकूमत चलाते हों या कारखाने और फैक्ट्रियों के मालिक हों उन सब की एक जरूरत सब की मुश्तरा का जरूरत है वो जरूरत है हिदायत की इसीलिए हजर रकम सल्लाम के साथ जो अल्लाह की तरफ से हिदायत और इल्म आया आपने उसकी मिसाल पानी से दी कि मसली व अल्लाह कि मेरी मिसाल और मेरे साथ जो कुछ अल्लाह ने देकर भेजा उस सब की मिसाल बारिश के पानी की तरह है कि जैसे पानी बरसता है समंदरों में भी बरसता है गाँव में बागात में जमीनों में तालाबों में दरिया में नहरों में बस्तियों में और हर जगह हरी भरी हो जाती है फिर खेतों के में जो बारिश होती है कि कितनी किस्म के गल्ले कितनी तरकारियाँ और सब्जियाँ और कैसे कैसे मेवे के अनार भी है अंगूर भी है सेब भी है संतरा भी है किन्नू भी है तरबूज भी है खरबूज भी है अखरोट भी है बादाम भी है चिलगुजे भी है काजू भी है ऐसे सब्जियों में मुख्तफ क़स्म की सब्जियाँ फिर चावल है गेहूं है मुख्तल किस्म के गल्ले हैं एक ही पानी सबको सर शादाब कर देता है पानी एक ही है जो आसमान से आया है लेकिन हरेक को हरा भरा कर देता है सरसब्ज शादाब कर देता है फिर जिसकी जिसको सब्जी की जरूरत है उसको सब्जी मिलती है जिसको गेहूं की जरूरत होती है उसको गेहूँ मिलते हैं जिसको चने की या चावल की ज़रूरत होती है उसको वो मिलता है जिसको अखरोट और बादाम चाहिए उसको वो मिलते हैं फिर ये बारिश जब समंदर में होती है तो वहाँ मूँगे और मोती बनते हैं जो करोड़ों और अरबों की मालियत के होते हैं जिन्हें मोती चाहिए होते हैं उनको मोती मिल जाते हैं वो बारिश एक ही है इसीलिए जो आयत मैंने कुरान की पढ़ी है तानों ने खुद फरमाया कि हमने मोहम्मद अलैहि वसल्लम को भेजकर बहुत बड़ा एहसान किया है और बिलखसूस हमारा ये एहसान ईमान वाले मर्दों और औरतों पर है कि हमने उनके दरमियान मोहम्मद अलैहि वसल्लम को भेजा तो हमारा बहुत बड़ा एहसान है वो इतनी जबरदस्त ताकत की चीज लेकर के आए हैं और हमने उनको इतनी जबरदस्त ताकत की चीज देकर भेजा है कि जिसे जिंदगी चाहिए जिसे जवानी चाहिए जिसे बरकतें चाहिए जिसे रहमतें चाहिए और जिसे इनामात चाहिए जिसे तंदुरुस्ती चाहिए जिसे इल्म चाहिए जिसे अमल चाहिए जिसे तकवा चाहिए जैसे मैंने कहा ना कि जिसे अखरोट चाहिए बादाम चाहिए चिलगुजे चाहिए जिसे गेहूँ चाहिए और चावल चाहिए चना चाहिए फिर सब्जियों की मुख्तलि किस्म और फलों की कि वो सब बारिश के पाने में छुपी हुई है इसीलिए कुरान ने यूँ कहा है कि वजालना मिनल्मा इकुल्लाशन है हमने हर चीज़ की जिंदगी पानी में छुपा रखी है जैसे ये सारे मेवे सारी सब्जियां सारे फल सारे मुंगे और मोती वो सब उस पानी में छुपे हुए हैं जो पानी बरसता है तो उसके बाद ये सारी जमीन लहला उठती है और किस्म किस्म यहाँ तक के वो बागात जो खालिश चाय के और कॉफी के बागात हैं वहाँ से बागात से चाय और कॉफी मिलती है फिर कुछ बागात खालिश जैतून के हमने देखा अरब इलाकों में मीलों तक जैतून ही जैतून मीलों तक अंगूर ही अंगूर मीलों तक इंजीर ही इंजीर के बागान और मीलों तक जाफरान के बागान ये ताशकंद में बुखारा में रशिया में चाइना में कि मीलों तक ज़ाफरान के बागान लेकिन जिन्हें जाफरान चाहिए उन्हें जाफरान मिलती है जिन्हें इंजीर चाहिए जिन्हें अखरोट चाहिए जीने जिन्हें जैतून चाहिए सबको मिलते हैं और सबके लिए पानी वो सादा है बारिश का अलैहि पाकम ने अपनी और आपके साथ जो शरीयत जो हिदायत जो इल्म आया उसको पानी से तश्मीर दे करके कहा कि तुम्हारी सबकी जरूरतें और ये थोड़ी सी नहीं थोड़े से जैतून थोड़े से अंगूर थोड़े से बादाम थोड़े से काजू थोड़ी सी सब्जियां थोड़े से गले ये नहीं तुम्हारी दुनिया और आखिरत की तमाम जरूरतें कि जिसमें सबसे पहली और बुनियादी जरूरत जो है वो हिदायत है वो अल्लाह ने मुझको देकर भेजा है इसीलिए आपने अपने साथ की आई हुई हिदायत और अपने साथ की आए हुई इल्म के आए हुए इल को तशबीह दी है और उसकी मिसाल दी है पानी से कि ये हिदायत जब आती है अभी आप देखें आपकी कॉलोनी में आपके मोहल्ले में कितने घर हैं कितने मकान हैं और एक एक बिल्डिंग में कितने कितने फ्लैट हैं लेकिन हर जगह के पकवान अलग अलग हैं कहीं मछली कहीं सब्जी है सब्जी की भी कौन सी कौन सी किस्में गोश्त की भी कितनी किस्में कहीं सीरी पाए कहीं कलेजी कहीं गुर्दे और कहीं कहीं कोफ्ते बन रहे हैं तो कहीं मुख्तलि किस्म के एक ही बिल्डिंग में सारे यू के हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ लेकर आए हैं सबके लिए जिंदगी का सामान लेकर आए हैं जिन्हें आंखों के इफत और पाक दामनी चाहिए जिन्हें कानों की हिफाजत चाहिए जिन्हें जबानों के बोलों की हिफाजत चाहिए जिन्हें कमाइयों की हिफाजत और पाकी चाहिए जिन्हें घरों की और माशरे की पाकि चाहिए जिन्हें अखलाक की बुलंदी चाहिए जिन्हें इल्म की की ज्यादती चाहिए जिन्हें अमल की तौफीक चाहिए जिन्हें अपनी जिंदगी को अमली बना कि सारा सब कुछ जैसे कुरान ने कहा कि कुल्ल हर चीज की जिंदगी के राज हमने पानी में छुपा रखे हैं ऐसे ही मोहम्मद वसल्लम जो कुछ लेकर आए हैं सब का सारा सामान इस दुनिया का भी और फिर सकरात से लेकर के जन्नत के दाखले तक और वहाँ की न्यामतें वहाँ के महल्लात वहाँ के पोशाक वहाँ के खाने वहाँ के जोड़े वहाँ के तोड़े सब उसमें छुपा रखे हैं जैसे पानी में ये सारा छुपा रखा है उस हिदायत में छुपा रखा है जो मोहम्मद रसोल्ला लेकर आए वो हिदायत क्या है पहले तो हम समझें हिदायत किसको कहते हैं मेरी मस्तराबीनी बहनों और मेरे भाइयों जैसे चेहरे में दो आंखें हैं और इन दो आंखों से रास्ते दिखते हैं यहाँ कांटे हैं यहाँ कीचड़ है यहाँ ऊंचा है यहाँ नीचा है सामने से रक्षा आ रहा है कोई औरत आ रही है सामने दरख्त है पत्थर है टीला है इन चेहरे की आंखों से ये सारे रास्ते दिखते हैं ऐसे ही दिल की आंखों में जब हिदायत का नूर आता है उसको ने कहा है कि हिदायत والطيب بين الصالح وغيره بين الحق والباطل بين हसन तैयक हिदायत वो दिलों का एक नूर है जो अल्लाह जल्ला जला अपने बंदों बंदियों में से जिसके चाहते हैं दिल में डाल देते हैं उस हिदायत की आंखों से उस हिदायत के नूर से उस हिदायत की रोशनी से हक क्या है बातिल क्या है सच क्या है झूठ क्या है नेकी क्या है बदी क्या है अच्छाई क्या है बुराई क्या है ये नजर आती है उस दिल की आंखों के नूर से उसका नाम हिदायत है और जैसे मैंने अर्ज किया कि पानी सबकी जरूरत है वो अमेरिका में रहते हो ऑस्ट्रेलिया में रहते हो अफ्रीका में रहते हो फ्रांस में रहते हो रशिया चाइना में रहते हो यूरोप के किसी मुल्क में और यूरोप में रहते हो हर मर्द हर औरत दुनिया में कोई आदमी आपको ऐसा नहीं मिलेगा जिसको पानी की जरूरत ना हो पेट्रोल वाले भी पेट्रोल नहीं पीते हैं और जिसके यहाँ भैंसों का तबेला हो वो खाली दूध नहीं पीते हैं पानी की बा, बात ही और है कि पानी ही से प्यास बुझती है इसीलिए आइसक्रीम खाकर फालूदे खाकर और फलों का जूस और फलों का रस पीकर फिर कहते हैं कि पानी लाओ प्यास बुझती है सादे पानी ही से हज़ुर अकम सल्ला जो कुछ लेकर आए और जैसे अल्लाह ने फरमाया हक फरमाया हमने बहुत बड़ा एहसान किया है हमने बहुत बड़ा एहसान किया है मोहम्मद रसोल्लाम को भेज कर और बेखसूस हमारा एहसान मोमिन के साथ है लक़दमल ममिनी अल्लाह ने एहसान किया है ईमान वालों को ईमान वाले मर्द ईमान वाली औरत बीच में इतनी बात जरूर कह देता हूं कि वो तो सब आप जानती हैं और आप भी जानते हो कि एहसान का बदला एहसान से दिया जाता है वो बहुत कमीना आदमी है और बहुत कमीनी औरत है कि कोई तो उसके ऊपर एहसान करे और वो उसी की जड़ें खोखली करे वो उसी की जड़ें उखेड़ दे वो उसी के साथ उसी के साथ बुराई का मामला करे कि इससे ज्यादा कमीनापन कोई नहीं कि मोहम्मद अलैहि सलाम को भेज कर अल्लाह जल्लाह ने जो एहसान किया है तो उस एहसान का बदला तो यही है कि जो कुछ आपने ला कर दिया है उसको जिंदगी में बसाया जाए वो अमली जिंदगी बनाने के लिए देकर गए हैं तुम्हारी आंखों में वो हो जो मैं लेकर आया हूँ तुम्हारी आंखों का नूर हिदायत का नूर हो तुम्हारी जबानों की बोल हिदायत के नूर वाले हो तुम्हारे कानों का सुनना हिदायत के नूर की रोशनी में हो तुम्हारे पैरों की हरकत तुम्हारे हाथों की तुम्हारी कमाइयों के नक्शे तुम्हारे मकाना तुम्हारे खाने कमाने तुम्हारे पहनने ओढ़ने और तुम्हारे तुम्हारी शादी ब्याह वो सारी उस मैंने तो मुझे मेरे रास्ते से अल्लाह ने तुम पर एहसान किया है कि मैं क्या कुछ लेकर आया हूँ तुम उस सब को अपने घरों में कारोबार में शादियों में अपनी सूरत शक्ल में अपने पहनने में अपने पढ़ने लिखने में अपनी हर चीज में उसको दाखिल करो तो ये एहसान का बदला है और फिर ये चीज घर घर दर दर पहुंचे इसलिए शाहरु ने फरमाया को लिया आप अपनी नुरानी फरमा दीजिए लोगो तुम सब के लिए अल्लाह ने मुझको भेजा है अब मोमिन के जिम्मे ये बताया मर्द के और औरतों के जिम्मे भी कि ये खुद ऐसी मेहनत करें कि जिससे इनके आखों जिसके इनके दिलों की आंखों का अंधापन दूर हो जैसे आंखें बंद होती है तो सूरज निकला हो बारिशें बरस रही हो और सितारे झमक रहे हो लेकिन आंखें बंद हो तो कोई चीज नजर नहीं आती और आंखें खुली हो तो सितारे जगमगाते नजर आते हैं चांद निकला हुआ नजर आता है और लोगों का आना जाना नजर आता है घर की चीजें घरों के सामान नजर आते हैं तीन मोमिन मर्द औरतों के जिम्मे है कि ये ऐसी मेहनत करें कि जिससे इनकी अंदर की आंखें खुले, जैसे सोने वाले की आंखें बंद होती है ऐसे गुनहगार की पापी की खुदा रसूल की नाफरमानियां करने वालों की उनकी दिलों की आंखें बंद हो जाती है जिसको कुरान ने कहा है कल्ला बलवान आला ما हिमा कानू कल्ला बलवान आला कलूब ما कानू य कि इनके तो दिलों पर ऐसी मोहरें लग गई है इनकी तो दिलों की आंखें ऐसी अंधी हो गई हैं कि अब उसमें दिखने देखने की ताकत ही नहीं इस्तेदाद ही नहीं जैसे कुरान ने के कहा ला तमाम अबसार ला तमल अबसार वाला किमल कलूबुल लतीफ कि ये चेहरे की दो आंखों का अंधापन अंधापन नहीं है इसका इस, इस इन आंखों से कम दिखना ज्यादा दिखना दूर का दिखना करीब का दिखना ये इतना अहम नहीं है जितना सीनों के अंदर के छुपे हुए दिलों का है कि दिल जब अंधे हो जाते हैं तो उन्हें अल्लाह भी अल्लाह के रसूल भी आखिरत भी जन्नत भी दो भी कुरान हदीस की बातें भी नजर नहीं आती है कि जैसे अंधे की आंखें बंद होती है और उसको कोई रास्ता नजर नहीं आता तो मैंने अर्ज किया कि अल्लाह पाक ने पहली तो यूं फरमाया कि हमने बहुत बड़ा एहसान किया है ईमान वाले मर्दों और औरतों और पर मोहम्मद को भेज कर और भेजा भी कैसे खाली हाथ नहीं भेजा आप तो सिर्फ आप तनहा तशीफ लाते तो आपका तो वजूद ही इतनी बड़ी रहमत है आपके हर रोए में नूर आपके हर रोए में बरकत आपके हर रोये में नुरानियत लेकिन आप आप तशरीफ लाए और आपके साथ और हिदायत आई कि हिदायत क्या है कि हिदायत ये दिलों का वो नूर है जिसकी रोशनी में अच्छे बुरे में नेकी बदी में और पाकी नापाकी में खरे खोटे में तमीज होती है। और मेरी दीनी बहनों मेरे भाइयों ये तो सब जानते हैं कि जानबूझकर के कोई अपने आप को कीचड़ में नहीं घुसाता हरेक कीचड़ से बचना चाहता है हरेक ठोकर से बचना चाहता है हरेक से बचना चाहता है एक गलत से बचना चाहता है। एक नफा चाहता है, है नफा नुकसान से बचना चाहता है कि जब दिल की आंखों जब दिलों में हिदायत का नूर आता है तो फिर हक का रास्ता चलते हैं ताबेदारी का रास्ता चलते हैं फरमाबरदारी का रास्ता चलते हैं खुदा रसूल की बतलाई राह चलते हैं और जिससे मना किया है उससे कोसों दूर कि नहीं यहाँ तो बड़े कांटे हैं कि अगर इस रास्ते में कांटे हैं तो नबी के खिलाफ वाली जिंदगी में तो जहन्नम के सांप छुपे हुए हैं अजहरे छुपे हुए हैं बड़े बड़े फरिश्तों के हाथों के हथौड़े छुपे हुए हैं आग के अंगारे और शौले छुपे हुए हैं तो वहाँ खून की और पीप की नहरें और दरियाएं छुपी है तोबाह तोबह तोबाह मैं कभी मैं इसके करीब नहीं जाऊंगी मैं कभी इसके करीब नहीं जाऊंगा जब दिल की आंखें खुलती उस दिल की आंखों के खोलने के लिए जैसे आपको तजुर्बा है हम सबको तजुर्बा है जब कभी बहुत गहरी नींद होते हैं गहरी नींद सोते हैं और उठने का वक्त हो गया अजाने हो रही है या गाड़ी पकड़नी है या और कोई उठना है नींद बहुत गहरी आंखें खोले नहीं खुलती आंखें खोले नहीं खुलती तो फिर हम आंखें मलते हैं है आंखें मलने के बाद कि अब आंख खुली इस मलने का नाम नबूबत वाली मेहनत है दिल की आंखें बंद हैं, अच्छे बुरे की तमीज नहीं है इसीलिए कहा ना अखुल मौत के नींद तो नींद तो मौत की छुट भैया है मर गए सो गए और मर गए दोनों बराबर कहते हैं नहीं कहते क्योंकि ऐसे जब दिल की आंखें बंद हो जाती है तो जिंदगी और मौत दोनों बराबर है कि जैसे जानवर जानवर को किसी को सिंग मार दे किसी को मुंह मार दे कुत्ता किसी को काट ले और कोई किसी कोई नर किसी मादा पे चढ़ बैठे कोई मादा किसी नर के पास चली जाए जानवर है उसको कोई तमीज नहीं कि जब मर्दों औरतों की आ, दिलों की आंखें बंद हो जाती है तो फिर इन्हें कोई चीज अच्छा क्या है बुरा क्या है नेकी क्या है अल्लाह जल्ला जलालूहू अम्मा नू